अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल-शिफा दवाखाने की जानिब से मैं हूँ मुआलिज हकीम मोहम्मद मानकली मुगल, जो कि आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसा शरबत बताने जा रहे हैं जो कि हमारे दवाखाने में बकसरत से इस्तेमाल होता है। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक और बड़ों से लेकर बुजुर्गों तक यकसा तौर पर मुफीद है और मौसम के लिहाज से ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। वो दोस्त और वो प्यारी बहनें और बुजुर्ग हज़रात जिनको नज़ले की शिकायत है और साथ में ज़ुकाम है, कीड़ा है, खांसी है और तरह तरह के एलोपैथिक सिरप इस्तेमाल कर चुके हैं, तो उनको अभी तक फ़ायदा नहीं हुआ। तो नाजरीन, ये शरबत इस्तेमाल करेंगे तो ये आपको पहले दिन ही रिज़ल्ट देगा। आपका जो नज़ला है कफूर हो जाएगा, खांसी है वो चली जाएगी, ज़ुकाम है वो चला जाएगा, गले की खराश है वो भी ठीक हो जाएगी। तो नाजरीन, आते हैं नुस्खे की जानब और फार्मूले की जानब। तो नाजरीन, जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, क्योंकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, आते हैं फार्मूले की जानब और शरबत की जानब। तो नाजरीन, ये है अम्बलतास। ये आपने लेनी है 500 ग्राम। ये है सनाब मक्की, ये आपने लेनी है 200 ग्राम। और ये है जलवतरी, ये आपने लेनी है 70 ग्राम। ये है निशादर ठिकरी, ये आपने लेना है 50 ग्राम। ये है अंजीर, ये आपने लेनी है 100 ग्राम। ये है खुलिंजा, ये आपने लेना है 100 ग्राम। ये है कशकाश, ये आपने लेनी है 100 ग्राम। ये है दालचीनी, ये आपने लेनी है 60 ग्राम। ये है लौंग टोपीदार, ये आपने लेने हैं 60 ग्राम। ये है मनक्का, ये आपने लेना है 60 ग्राम। ये है लाची कलां, ये आपने लेनी है 60 ग्राम। ये है खूब कलां, ये आपने लेनी है 60 ग्राम। सब अज्जा को आपने सफाई सुथराई करके हल्का सा दरदरा कर लें और इसमें 10 किलो पानी डाल दें। पानी डालने के बाद इसको इतनी देर रखें कि 24 घंटे गुजर जाएं। 24 घंटे गुजरने के बाद इसको आपने इतना जोश देना है कि पानी 5 किलो रह जाए। तो फिर इसको छान कर इसमें 5 किलो चीनी मिलाकर आपने शरबत तैयार करना है। तो नाजरीन, इसको महफूज कर लें। ये उम्र के हिसाब से आपने ये शरबत इस्तेमाल करवाना है, यानी कि बच्चों को लिए 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच रात को इस्तेमाल करेंगे और बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच रात को इस्तेमाल करेंगे। तो नाजरीन, ये शरबत तैयार करें और फ़ायदा उठाएं। अगर ये शरबत ना बना सकें तो हमसे रब्ता करें, हम आपको पार्सल के ज़रिए TCS के ज़रिए डिलीवर कर देंगे। तो नाजरीन, दुआओं में याद रखें। शुक्रिया, वस्सलाम।